आज मैं जो आपको दिखा रहा हूँ वो है एक स्टीरियो बोर्ड है और बहुत अच्छा बोर्ड है दोस्तों। ये उसमें 4 बड़े कैपेसिटर भी दिए हुए हैं और उसका साउंड भी बहुत अच्छा साउंड है दोस्तों। मैं झूठ नहीं बोलूँगा, सच ही बताऊँगा। मैंने सुना हुआ है बहुत बार और ये बहुत कम जगह में फिट हो जाता है और ये 12 वोल्ट डीसी पर ये चलता है। तो इसको उसकी डिज़ाइन भी बहुत अच्छा बनाया हुआ है दोस्तों। उसमें 1000 UF 25 वोल्ट के 4 कैपेसिटर लगाए हुए हैं। इसी में 2 लगाते हैं लेकिन उसमें 4 लगाया है और बीच में जो आईसी दिया है वो TPA 3123 का आईसी है। आपने 3116 सुना होगा, ये TPA 3123 है। अप वर्जन है डाउन वर्जन है वो तो मुझे पता नहीं है, लेकिन ये TPA का 3123 का आईसी है। इसका साउंड बहुत अच्छा है और 2 8 इंच के स्पीकर तो आराम से ये उठा लेता है। फिर भी उसके ऊपर कोई हीट सिंक नहीं लगाया हुआ दोस्तों। उसमें कोई बास ट्रबल नहीं है। इस तरह सिंपल तरह से बनाया हुआ है। एक ही वॉल्यूम आगे लगता है। मैंने एक छोटे बॉक्स में उसको फिट कर दिया है। पीछे से इस तरह से मैंने उसको लगा दिया है और ये ऑक्सिलरी का जो जैक यहाँ दिया है और ये DC इनपुट दिया है और एक छोटे से बॉक्स में उसको मैंने फिट कर दिया है दोस्तों और बहुत अच्छा साउंड देता है दोस्तों। मैं उसका साउंड भी आपको सुना देता हूँ कि कैसा उसका साउंड है दोस्तों। दोस्तों यही साउंड थे इसका। पूरा वॉल्यूम भी उसका मैं नहीं खोल सकता। बहुत पावरफुल। ये बड़े स्पीकर भी उस पर चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी मैं 12 वोल्ट तक पर चला, उस पर लिखा नहीं है कितने वोल्ट तक ये चलता है, लेकिन 25 वोल्ट के कैपेसिटर दिए है इसलिए 16-18 वोल्ट पर तो ये चलता ही होगा। तो अभी ज़्यादा ट्राई नहीं करने वाला मैं। तो दोस्तों यही वीडियो था। कैसा ये बोर्ड लगा ये मुझे कमेंट में ज़रूर लिखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो दोस्तों।